जय श्री राधे कृष्णा साथियों। आज बात कर रहे हैं खांसी की। खांसी है, गला दर्द है, जुकाम है, क्योंकि वायरल का समय है, क्योंकि वेदर चेंज होने का समय है, तो अक्सर हर घर में ये गले गले की परेशानियां चल रही हैं। आज बहुत ही सरल और जबरदस्त वाला नुस्खा मैं आपको बता देती हूँ। अगर किसी के भी गले में खराश है, दर्द है, खांसी है, तो एक काम करना है, 1 गिलास पानी लें, आधा चम्मच अजवाइन डालें और उसको उबाल लें। जब वो पानी आधा रह जाए तो उस पानी को छान लें। गुनगुना गुनगुना पी के रात को सो जाए। आप ये देखेंगे गले की सिकाई होगी, गले का दर्द खत्म होगा, खांसी धसका सब खत्म होना प्रारंभ हो जाएगा। बहुत अधिक गर्म चीजें ले लेने से भी गला खुश्क हो जाता है, इसलिए अजवाइन के इस पानी को पीकर देखिए।